Hello students, so today we are going to start inorganic chemistry. I am taking up first P block elements. In this particular chapter we have to discuss four groups, that is group 15, 16, 17 and 18, and some of their important compounds. That is what we will be reading in this particular chapter. In the physical properties part, we have to understand something. Reasoning is there, and most of that you are already familiar with the third chapter of the first, that is 11th class. So we will be first taking up group number 15, that is nitrogen family, group 15, or it is called nitrogen family. This group of the periodic table consists mainly of five elements. First one is nitrogen, having symbol N. The atomic number of nitrogen is your 7, and this element is a non-metallic element. It is a non-metal by nature. The second element is phosphorus, which is denoted by the symbol P. Atomic number is 15. It is also non-metallic in nature. The third element of this is arsenic, As, atomic number 33. I have already told you in the previous chapters also, जब आप किसी ग्रुप में नीचे ऐड करते हैं, नीचे की तरफ मूव करते हैं एलिमेंट्स में, सो यू कैन वेरी इजीली फाइंड आउट दीज एटॉमिक नंबर्स. यू हैव नॉट टू क्रैम दीज एटॉमिक नंबर्स. द सीक्वेंस इज सिंपली, जब आप फर्स्ट से सेकंड पीरियड में जाएंगे तो दो से ऐड करेंगे, देन एट, एट, एटीन, एटीन, थर्टी टू. दीज आर द कॉल्ड, दीज आर द मैजिक नंबर्स विच वी हैव टू ऐड. जैसे इसके अंदर तो कोई एलिमेंट है नहीं, हम हाइड्रोजन से लिथियम पे जाते हैं अगर एस ब्लॉक में, फर्स्ट ग्रुप में, तो आपका हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर 1 है, लिथियम का एटॉमिक नंबर 3 है. सो वी हैव एडेड 2 टू इट. जब हम लिथियम से सोडियम पे जाते हैं, देन वी ऐड 8, द एटॉमिक नंबर इज 11. देन इफ वी गो टू पोटेशियम, वी अगेन ऐड 8, दैट इज एटॉमिक नंबर इज 19. सो सिंपली यू जस्ट कीप ऑन एडिंग दिस. आई हैव एडेड 8 टू दिस, 7 प्लस 8 15, 15 प्लस 18 33. यहाँ पे ये 8 से और 18 क्यों आया, क्योंकि इसके ऊपर कोई एलिमेंट नहीं है, देर इज नो एलिमेंट इन द फर्स्ट पीरियड ऑफ दिस पर्टिकुलर ग्रुप. सो दैट इज वाई वी हैव नॉट एडेड 2 टू इट. फोर्थ एलिमेंट इज कॉल्ड एंटीमनी, सिंबल इज SB, इट इज एटॉमिक नंबर इज 51. फिफ्थ वन इज यूर बिस्मिथ, एटॉमिक नंबर 83. सो दीज आर द फाइव एलिमेंट्स विच वी हैव टू डिस्कस. नाउअडेज ए न्यू एलिमेंट हैज बीन आल्सो एडेड टू दिस ग्रुप, दैट इज कॉल्ड मॉस्कोवियम, विच इज अ रेडियो एक्टिव एलिमेंट प्रिपेयर्ड बाई आर्टिफिशियल ट्रांसम्यूटेशन. सो वी आर नॉट मच अवेयर ऑफ दैट एलिमेंट, ज़्यादा उनके बारे में पता नहीं है, और वैसे भी मैंने कहा था रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स दे आर स्टडीड सेपरेटली. सो वी आई एम नॉट राइटिंग दैट ओवर हेयर, बट यू रिमेंबर दैट देर इज अ सिक्स्थ एलिमेंट इन दिस ग्रुप ऑल्सो, दैट इज मॉस्कोवियम. नाउ ऑल दीज एलिमेंट्स ऑफ ग्रुप 15, दे टूगेदर दे आर कॉल्ड पिनकोजन्स. दीज आर कॉल्ड पिनकोजन्स and their compounds are called pinconides. collective name of group 15 elements. And second is pinconides. This is the general name given to
compounds of group 15 elements. So this you have to remember. Now the next thing in this chapter or in this group is that is occurrence. How these elements they are found in nature. As you know, nitrogen is found in the form of dinitrogen gas in your air, 78% by volume, and it is the 33rd most abundant element, 33rd most abundant element. अगर हम अबंडेंट के हिसाब से देखें कौन ज़्यादा मिलता है कौन कम ज़्यादा कम मिलता है तो ये 33वें नंबर पे आएगा अगर ऊपर से स्टार्ट करें तो 33rd पे. एक्चुअली ग्रुप 15 के जितने भी एलिमेंट्स हैं उनमें एक फास्फोरस को छोड़ के विच इज़ अबंडेंट इन अर्थ क्रस्ट टू ए गुड एक्सटेंट, ऑल अदर एलिमेंट्स दे आर नॉट मच अबंडेंट इन द अर्थ क्रस्ट, दे आर नॉट फाउंड मच इन द अर्थ क्रस्ट. फॉस्फोरस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट एलिमेंट. It is present in bones, in our body, plants के अंदर भी मिलता है ये, and it is mainly found in the earth crust in the form of rock salts, rock phosphate, etc. With general formula 3Ca3PO4 whole twice dot CX2. This is the general formula of the compounds in the form of which your phosphorus will be found, where your X, it is either halogen, that is fluorine, chlorine, or it is hydroxy group. Now depending upon what is X, these minerals or ores have different names. For example, 3Ca3PO4 whole twice CaF2, it is called fluorapatite. It is called fluorapatite. If instead of fluorine there is chlorine, then it will be called chlorapatite. 3Ca3PO4 whole twice dot CaCl2, it is called chlorapatite. This particular fluorapatite, इसको हम रॉक फॉस्फेट के नाम से भी जानते हैं, and it is found to a very great extent in Rajasthan, उदयपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर बहुत ज़्यादा मिलता है ये, मेन सोर्स वही है इसका रॉक फॉस्फेट. It is abundantly available in this. The other three elements, that is your arsenic, antimony and bismuth, they are not much found in the earth crust. Arsenic jo hai, that is found in the earth crust in the force of arsenopyrite, which is a mixed sulfide of iron and arsenic, which is a mixed sulfide of iron and arsenic. Your antimony, it is found in the form of stibine, which is a sulfide, Sb2S3, stibine. Bismuth is found in the form of bismuth glands, which is also a sulfide, Bi2S3. So these are the main sources of their elements from which your group 15 elements can be extracted. Now the next which we what we have to discuss in this chapter is the physical properties of group 15. Physical properties of group 15. Physical properties. In physical properties, the first property is your atomic
radii. But before discussing atomic radii, you must know about the electronic configuration of these elements. I am not taking that up over here, क्योंकि उसके बारे में आप बहुत कुछ पढ़ चुके हैं पहले. ये जितने भी ग्रुप 15 एलिमेंट हैं, इनके लास्ट वैलेंस शेल में देयर आर 5 इलेक्ट्रॉन्स. जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है इनकी NS2 NP3. जैसे फॉर एग्जांपल नाइट्रोजन एटॉमिक नंबर 7, तो 1s2 2s2 2p3. सो वैलेंस शेल इज दिस. सो हेयर द वैल्यू इज n फॉर इज 2. फॉस्फोरस के लिए 3 हो जाएगी. दिस इज जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन. वी हैव ऑलरेडी रेड दिस कॉन्फ़िगरेशन ए नंबर ऑफ टाइम्स. सो आई एम नॉट टेकिंग दैट एज ए प्रॉपर्टी. आई एम जस्ट स्टार्टिंग विद द एटॉमिक रेडियाई. तो जो एटॉमिक रेडियाई हैं ग्रुप 15 एलिमेंट्स के, ऑफ ग्रुप 15 एलिमेंट्स आर स्मॉलर देन corresponding elements of group 14. What does this line means? इसका मतलब क्या है कि अगर हम नाइट्रोजन का एटॉमिक रेडियाई कंपेयर करें कार्बन के साथ, तो नाइट्रोजन का एटॉमिक रेडियस कार्बन से कम मिलेगा. इसी तरीके से फॉस्फोरस का एटॉमिक रेडियाई कंपेयर करें सिलिकॉन के साथ, which is the second element of the group 14, then the atomic radii of phosphorus will be less than that of the silicon. Now why the group 15 elements have lesser atomic radii compared to group 14 elements? The reason for this is, as we move from left to right, jab hum carbon se nitrogen pe jayenge, your atomic number will increase. Atomic number kitna ho gaya? 6 se 7. Atomic number kya hua? 6 se 7. इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसकी क्या है? 2s2 2p2. इसकी वैलेंशियल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है? 2s2 2p3. इलेक्ट्रॉन कहाँ ऐड किया हमने? इलेक्ट्रॉन हमारा ऐड हुआ सेकेंड पीरियड में ही, सेकेंड ऑर्बिटल में ही. तो आपका सेकेंड ऑर्बिटल का डिस्टेंस सेम है, लेकिन एटॉमिक नंबर बढ़ने की वजह से इसके न्यूक्लियस में चार्ज बढ़ गया, पॉजिटिव चार्ज बढ़ गया. वैलेंस शेल से अंदर वाले जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो हैं 1s2 दोनों में ही, तो आपका स्क्रीनिंग इफेक्ट सेम रहता है. तो हम ये कहेंगे कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज विच इज एक्टिंग ऑन दीज इलेक्ट्रॉन्स दैट हैज इंक्रीज्ड. सो व्हाट दैट विल डू, दैट विल पुल अप द इलेक्ट्रॉन स्लाइटली इनवर्ड. एज अ रिजल्ट ऑफ दैट साइज ऑफ ग्रुप 15 एलिमेंट्स विल बिकम स्मॉलर देन दैट ऑफ द ग्रुप नंबर 14. नाउ इफ वी गो डाउन द ग्रुप, अगर हम नीचे जाएं इसी ग्रुप में, नाइट्रोजन से फॉस्फोरस आर्सेनिक, नाइट्रोजन फॉस्फोरस आर्सेनिक एंटीमनी बिस्मिथ, तो अगर हम इनमें नीचे जाएंगे तो क्या होगा? हमारे एटॉमिक रेडियाई बढ़ेंगे. आई एम टेकिंग अप द डाटा फ्रॉम द एनसीईआरटी बुक, व्हाट इज दियर एटॉमिक रेडियाई. सो लेट अस हैव ए कंपैरिजन of atomic radii of these elements. Nitrogen is having covalent radii of 70 picometers. Your phosphorus is 110. Arsenic is 121. Then 141, then 148. So what you are observing? You are observing that atomic radii of these elements is increasing as we are going down. लेकिन आप क्या देख रहे हैं साथ में? हम यहां से यहां गए, there is an increase of approximately 40 picometers, 40 picometers से बड़ी. यहां से यहां गए सिर्फ 11 पिकोमीटर से भरी. यहां से यहां गए 20 पिकोमीटर का राइज हुआ. यहां से यहां गए 7 पिकोमीटर का राइज हुआ. तो आप क्या देख रहे हैं? नाइट फॉस्फोरस से आर्सेनिक पे जाने पे देर इज अ स्मॉल इंक्रीज,
कम बढ़ता है एटॉमिक रेडियाई, एंटीमनी से बिस्मिथ जाने पे भी आपका एटॉमिक रेडियाई क्या बढ़ता है, देर इज अ स्मॉल इंक्रीज। व्हाई? द आंसर टू दिस व्हाई इज दैट व्हेन वी मूव फ्रॉम फॉस्फोरस टू आर्सेनिक, इन आर्सेनिक देयर आर 3d ऑर्बिटल्स हैविंग इलेक्ट्रॉन्स, इसमें 3d ऑर्बिटल्स फिलअप होता है, 3d10 इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन होती है वैलेंस शेल से अंदर वाले शेल में। दीज डी इलेक्ट्रॉन्स एज यू हैव बीन टोल्ड इन 11th ऑल्सो, दे आर डी ऑर्बिटल्स आर डिफ्यूज इन नेचर, दे हैव ए वेरी लार्ज वॉल्यूम, सो दियर स्क्रीनिंग इफेक्ट इज पुअर, दियर स्क्रीनिंग इफेक्ट इज पुअर। एंड आई टोल्ड यू दैट जेड इफेक्टिव इज इक्वल टू जेड माइनस सिग्मा, ये 11th में आपको पढ़ाया था, वेयर सिग्मा इज द स्क्रीनिंग कॉन्स्टेंट, सो दिस सिग्मा इज लेस फॉर दिस 3D, तो जेड इफेक्टिव विल इंक्रीज, क्योंकि यहाँ पे फॉस्फोरस में जो स्क्रीनिंग इफेक्ट है वो सिर्फ एस और पी ऑर्बिटल का है, यहाँ पे डी ऑर्बिटल का है। जब आप बिस्मिथ में जाओगे हेयर इट विल बी 4f ऑर्बिटल्स, यहाँ पे आपके f ऑर्बिटल्स का स्क्रीनिंग इफेक्ट आएगा विच आर इवन लार्जर देन दैट ऑफ डी ऑर्बिटल्स, सो दियर स्क्रीनिंग इफेक्ट इज इवन स्मॉलर देन दैट ऑफ अदर एलिमेंट्स। सो दिस इज अबाउट द एटॉमिक रेडियाई। नाउ इफ वी टॉक अबाउट द आयनिक रेडियाई, तो इन जनरल वी डू नॉट टेक अप द आयनिक रेडियाई बिकॉज डिफरेंट एलिमेंट्स फॉर्म आयन्स इन डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट, जैसे नाइट्रोजन और फॉस्फोरस जो होते हैं वो आपके ट्राई नेगेटिव आयन बनाते हैं, नाइट्राइड आयन बनता है N3-, फॉस्फोरस कैन फॉर्म P3- टू सम एक्सटेंट, अदर एलिमेंट्स दे एग्जिबिट +3 ऑक्सीडेशन स्टेट एंड दे जनरली फॉर्म कंपाउंड्स इन कोवलेंट बॉन्ड, कंपाउंड्स विद कोवलेंट बॉन्ड यू कैन, और यू कैन से दे फॉर्म कोवलेंट कंपाउंड्स, सो दे डू नॉट हैव एनी आयनिक रेडियाई। सो वी जनरली डू नॉट गो बाय दिस आयनिक रेडियाई, अगर हमने आयनिक रेडियाई कंपेयर करना भी है देन वी विल बी कंपेयरिंग इट विद सेम ऑक्सीडेशन स्टेट। लेट मी टेल यू समथिंग अबाउट आयनिक रेडियाई, नाइट्रोजन का जो आयनिक रेडियाई है दैट इज इन -3 ऑक्सीडेशन स्टेट में इट इज 171 पिकोमीटर एंड दैट ऑफ फॉस्फोरस इज 212 पिकोमीटर्स, ठीक है। आर्सेनिक का बहुत कम बनते हैं 3- आयन, और ये 3- आयन में आर्सेनिक का जो रेडियाई है दैट इज 222 पिकोमीटर्स, और जो बिस्मिथ है दैट इज गोइंग टू फॉर्म एंटीमनी 3+ Bi3+, तो इनके 3+ ऑक्सीडेशन स्टेट के आयन्स बनेंगे, तो इनके 3+ ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर आयनिक रेडियाई हैं 76 एंड इट इज योर 103। तो बिकॉज दे आर फॉर्मिंग आयन्स इन डिफरेंट ऑक्सीडेशन स्टेट सो वी कांट कंपेयर इट, हम कंपेयर नहीं कर सकते, हम क्या कहें भाई इनके साइज बड़े हैं, इनके साइज क्यों बड़े हैं, इनके साइज बड़े इसलिए हैं बिकॉज दे आर फॉर्मिंग द नेगेटिवली चार्ज्ड आयन्स, दे आर टेकिंग अप द इलेक्ट्रॉन्स। सो आपको 11th में बताया था कि जो एनायंस होते हैं दे ऑलवेज हैव लार्जर साइज देन देयर पेरेंट एटम, तो इनका साइज तो इनके पेरेंट एटम से भी बड़ा है, नाइट्राइड का आयन का साइज नाइट्रोजन एटम से भी बड़ा है, सो वी कांट कंपेयर इन द टू डिफरेंट स्टेट। अगर हमने कंपेयर करना है तो इन दोनों का कंपेरिजन कर सकते हैं क्योंकि ये दोनों +3 आयन्स बना रहे हैं, तो हम कहते हैं बढ़ेगा, नीचे जाने पर बढ़ रहा है एंटीमनी से बिस्मिथ में। इसी तरीके से इनका सबका -3 में कंपेयर कर सकते हैं और कह सकते हैं कि देयर इज अ इंक्रीज इन द आयनिक रेडियाई इन -3 ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ नाइट्रोजन फॉस्फोरस एंड आर्सेनिक। सो दिस इज अबाउट द एटॉमिक रेडियाई। नेक्स्ट प्रॉपर्टी विच वी आर गोइंग टू डिस्कस इन द फिजिकल केमिस्ट्री दैट इज योर आयोनाइजेशन एंथैल्पीज। The second property is ionization enthalpies. I have already told you ionization enthalpy क्या होती है? It is the amount of energy required to remove most loosely bound electron from the valence shell of an isolated gaseous atom. ये हमने 11th में 3rd chapter में पढ़ा था periodic properties में, कि किसी भी एटम के आउटर मोस्ट शेल से
इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जितनी एनर्जी चाहिए, जब वो एटम अकेला हो और गैसियस स्टेट में हो, तो वो कहलाती है हमारी आयनाइजेशन एंथैल्पी। इसमें ये ध्यान रखना है, फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी, यू आर अवेयर ऑफ दिस टर्म, दैट इज द एनर्जी रिक्वायर्ड टू रिमूव द फर्स्ट इलेक्ट्रॉन। फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी ऑफ ग्रुप 15 एलिमेंट्स इज ग्रेटर देन फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी ऑफ ग्रुप 14 एज वेल एज ग्रुप 16 एलिमेंट। जो पहला इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए एनर्जी चाहिए वो ग्रुप 15 की ग्रुप 14 से भी ज्यादा है और 16 के एलिमेंट से भी ज्यादा है। मतलब फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी ऑफ नाइट्रोजन इज ग्रेटर देन ऑक्सीजन एज वेल इट इज ग्रेटर देन कार्बन। फर्स्ट आईई कार्बन से ज्यादा है, ये तो समझ में आता है। क्यों? क्योंकि हम कहते हैं कि आयनाइजेशन एंथैल्पी जो है वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एग्जर्टेड बाय द न्यूक्लियस ऑन द वैलेंस इलेक्ट्रॉन पे डिपेंड करता है, एंड दैट डिपेंड अपॉन द साइज एंड द चार्ज। तो जब हम लेफ्ट टू राइट आए तो नाइट्रोजन का साइज भी छोटा है कार्बन से, इसमें चार्ज भी ज्यादा है, पॉजिटिव चार्ज भी, तो हम कह सकते हैं नाइट्रोजन हैज ए हायर आयनाइजेशन एंथैल्पी देन दैट ऑफ कार्बन। बट व्हाई इट इज ग्रेटर देन दैट ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन से ज्यादा क्यों है? द रीजन फॉर दैट इज दिस कॉन्फिग्रेशन, एज यू नो इट इज एग्जैक्टली हाफ फील्ड कॉन्फिग्रेशन, इट इज एग्जैक्टली हाफ फील्ड, एंड यू आर अवेयर ऑफ द फैक्ट दैट एग्जैक्टली हाफ फील्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन एंड फुली फील्ड कॉन्फिग्रेशन दे आर ऑलवेज मोर स्टेबल, एंड इफ दे आर स्टेबल नो एलिमेंट वुड लाइक टू डिस्ट्रॉय इट्स स्टेबिलिटी, सो इट विल नॉट अलाउ द इलेक्ट्रॉन टू गो अवे इजिली। दैट इज वाई द फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी ऑफ नाइट्रोजन इज इवन ग्रेटर देन दैट ऑफ ऑक्सीजन। बट इफ यू टॉक अबाउट द सेकंड आयनाइजेशन एंथैल्पी, देन सेकंड आयनाइजेशन एंथैल्पी ऑफ ऑक्सीजन इज ग्रेटर देन दैट ऑफ नाइट्रोजन, बिकॉज इन दैट केस ऑक्सीजन विल टेक अप द हाफ फील्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन। दिस इज द वैलेंशियल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन ऑफ ऑक्सीजन एटम, व्हेन वी विल रिमूव वन इलेक्ट्रॉन द कॉन्फिग्रेशन विल बिकम दिस। सो द ऑक्सीजन सेकेंड आयनाइजेशन एंथैल्पी ऑफ ऑक्सीजन इज ग्रेटर देन दैट ऑफ नाइट्रोजन, एंड इनफैक्ट सब्सिक्वेंट जितनी भी आयनाइजेशन एंथैल्पी है वो ऑक्सीजन की ही ज्यादा होंगी, बिकॉज दैट हैज स्मॉलर साइज एंड द हायर न्यूक्लियर चार्ज। नाउ इफ वी डिस्कस द वेरिएशन ऑफ दिस आयनाइजेशन एंथैल्पी ऑन गोइंग डाउन द ग्रुप, देन what we will find that ionization enthalpy of these elements of group 15 that decreases on going down the group, ionization enthalpy decreases on going down from nitrogen to bismuth। nitrogen se bismuth jane pe आपकी आयनाइजेशन एंथैल्पी जो है वो डिक्रीज करेंगी। नाइट्रोजन की, जैसा कि मैंने बताया, इट हैज़ एक्सेप्शनली हाई आयनाइजेशन एंथैल्पी। इसकी एक्सेप्शनली हाई है, क्यों एक्सेप्शनली हाई है? बिकॉज इट इज़ ऑफ वेरी स्मॉल साइज, बहुत छोटा साइज है इसका नाइट्रोजन का, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखनी है आपने। लेकिन अगर हम ग्रुप में नीचे बात करें, लेट अस डिस्कस इट विद डाटा, आयनाइजेशन एंथैल्पी इज, आई एम राइटिंग डाउन फॉर ईच एंड एवरी एलिमेंट, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, आर्सनिक, एंटीमनी एंड बिस्मिथ, दीज आर द एलिमेंट्स। सो दियर आयनाइजेशन एंथैल्पी इज आर 41402, 2856, 4577, दीज आर द फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड आयनाइजेशन एंथैल्पी। इफ यू गो बाई फॉस्फोरस 1012, 1798, 2736, 834, 1595, 2443, बिस्मिथ, आर्सनिक के लिए है आपका 947,
यहाँ पे बेटा ये 1903 है, ऊपर नीचे हो गया ये, एंड दिस इज़ 2910 एंड दिस इज़ 947, 1798 और यूअर आर्सनिक इज 940, 1798 एंड 2736 और फॉर बिस्मिथ इट इज़ 703, 1610, 2466। तो हम क्या देख रहे हैं, चाहे फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी हो, चाहे सेकेंड आयनाइजेशन एंथैल्पी हो, चाहे थर्ड आयनाइजेशन एंथैल्पी हो, ये एक एक्सेप्शनली थोड़ी ज़्यादा हैं सेकेंड और थर्ड बिस्मिथ के केस के अंदर। बाकी आप क्या देख रहे हैं, दे आर कॉन्टिन्यूसली डिक्रीजिंग ऑन गोइंग डाउन द ग्रुप। दीज आर स्लाइटली हायर बिकॉज ऑफ अगेन द लेसर स्क्रीनिंग इफेक्ट ऑफ 4F ऑर्बिटल्स। 4F ऑर्बिटल्स के अंदर इलेक्ट्रॉन्स हैं, उनकी वजह से ये थोड़ी कम होती है। नाउ द थर्ड प्रॉपर्टी इन फिजिकल प्रॉपर्टी इज दैट इज मेल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट। द थर्ड प्रॉपर्टी मेल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट। जो मेल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट ऑफ नाइट्रोजन है दे आर वेरी लो। जैसे मेल्टिंग पॉइंट फॉर नाइट्रोजन इट इज ओनली -209.9 degree centigrade, -209.9 degree centigrade विच इज वेरी वेरी लो। यही कारण है कि नाइट्रोजन जो है दैट जनरली एग्जिस्ट इन द फॉर्म ऑफ गैस। अब जैसे जैसे हम नीचे जाएंगे इनके अंदर ग्रुप के अंदर, व्हाट विल हैपन टू दियर मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट, लेट अस हैव ए लुक ऑन दिस। मेल्टिंग पॉइंट ऑफ नाइट्रोजन केल्विन में, मेल्टिंग पॉइंट नाइट्रोजन का केल्विन के अंदर है 63 केल्विन, ये केल्विन में लिख रहा हूँ मैं। फॉस्फोरस का जो है इट इज़ 317 और ये वाइट फॉस्फोरस का है बेटा, वाइट फॉस्फोरस। फॉस्फोरस जो है दैट एग्जिस्ट इन ए नंबर ऑफ एलोट्रॉपिक फॉर्म्स, सो दिस इज फॉर वाइट फॉस्फोरस। यूर आर्सनिक इट इज 1089, इट इज ऑफ ग्रे फॉर्म, जो ग्रे आइसोटॉप है या अल्फा फॉर्म है, और वो भी 38.6 एटमॉस्फेयर पे, 38.6 एटमॉस्फेयर के ऊपर है ये। और जो आपका एंटीमनी है दैट हैज़ ए मेल्टिंग पॉइंट ऑफ 904 एंड बिस्मिथ इज हैविंग एक्सेप्शनली लो 544। बॉइलिंग पॉइंट की बात करें तो नाइट्रोजन का है 77.2 केल्विन, दिस इज बॉइलिंग पॉइंट, इट इज 554, अगेन ऑफ वाइट फॉर्म 888। ये सब्लिमेशन टेम्परेचर है, सब्लिमेशन का मतलब व्हेन इट डायरेक्टली कन्वर्ट टू गैस फ्रॉम सॉलिड। एंटीमनी का है 1860, 1837 इज ऑफ बिस्मिथ। तो आप क्या देख रहे हैं मेल्टिंग पॉइंट्स के अंदर, अगर हम इनको देखें तो मेल्टिंग पॉइंट्स आर फर्स्ट इंक्रीजिंग अप टू आर्सनिक, देन दे आर डिक्रीजिंग, उसके बाद घट रहे हैं। क्या कारण है, ये सब के सब एलिमेंट ये जनरली या तो नॉन मेटल्स हैं या मेटलॉइड्स हैं, सो दे जनरली हैव वंडरवॉल फोर्सेस बिटवीन देम। और वंडरवॉल फोर्स जब साइज बढ़ता है किसी चीज़ का तो वंडरवॉल फोर्स बढ़ते हैं, इसलिए इनका मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट बढ़ रहा है। दीज टू आर मेटेलिक एलिमेंट्स सो दे हैव ए वेरी वीक मेटेलिक बॉन्ड बिटवीन देम, सो देयर मेल्टिंग पॉइंट्स आर लो। बिस्मिथ इज हैविंग एक्सेप्शनली लो बॉइलिंग मेल्टिंग पॉइंट, 904 से सीधा 544 हुआ है, इट इज एक्सेप्शनली वेरी लो मेल्टिंग पॉइंट। द रीजन फॉर दैट इज सम स्ट्रक्चरल चेंजेस, इनके जो क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर का फॉर्म होती है वो बदलती है, एंड फोर्सेज बिकम क्वाइट वीक, एज अ रिजल्ट ऑफ दैट यूर बिस्मिथ गेट
a very low melting point compared to antimony. So there is no regular trend you are observing in the melting points. इसके अंदर इसी तरीके से आप देखिए, ये लगातार बढ़ रहे हैं. अब कोई व्यक्ति कहे कि ये लगातार नहीं बढ़ रहे थे, ये लगातार क्यों बढ़ रहे हैं? तो इनका लगातार ये बढ़ रहा है, ये बेटा सॉलिड की फॉर्म में एग्जिस्ट करने पे डिपेंड करता है, मॉलिक्यूल्स के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन. इसका बहुत कम क्यों था? कि नाइट्रोजन जो है वो वेरी स्ट्रॉन्ग ट्रिपल बॉन्ड बनाती है बिटवीन टू एटम्स. तो इस स्ट्रॉन्ग ट्रिपल बॉन्ड की वजह से नाइट्रोजन हैज ए वेरी वीक इंट्रैक्शन विद द सेकेंड नाइट्रोजन मॉलिक्यूल. दिस फॉस्फोरस जो है दैट फॉर्म ए टेट्रा एटोमिक मॉलिक्यूल. हम डिस्कस करेंगे इसको, इट फॉर्म ए टेट्रा एटोमिक मॉलिक्यूल. तो इसका साइज बड़ा हो जाता है तो मेल्टिंग पॉइंट बढ़ जाता है. लेकिन ये सॉलिड है, जब ये सॉलिड से मेल्ट हो गए, लिक्विड बन गए, तो आपके ये तो फोर्सेस ब्रेक ही हो गए सारे लिक्विड बनने पे. नाउ देयर आर ओनली द फोर्सेस विच आर ऑपरेटिंग, दे आर वंडरवॉल फोर्स. सो दैट विल इंक्रीज विद इंक्रीज ऑफ साइज, एंड एज ए रिजल्ट ऑफ दैट योर बॉइलिंग पॉइंट्स विल ऑल्सो इंक्रीज. आई थिंक दिस इज सफिशियंट फॉर टूडे. थैंक यू वेरी मच.